हेलो गाइस, iphone 14 मिडनाइट ब्लैक 128 GB की क्विक अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ये इसका कवर, इसको ओपन किया, इसको बैक साइड से ये है, फ्रंट साइड से ये आईफोन प्रिंटेड ऑब्वियसली। इसको ओपन किया और ये है मेरे हाथ में ब्यूटीफुल iphone 14 मिडनाइट ब्लैक 128 GB। इसके टॉप से इसके स्क्रीन कवर को रिमूव किया और ये है इसका फ्रंट स्क्रीन। इसका डिज़ाइन काफ़ी स्लीक एंड डिसेंट है, कलर काफ़ी स्वीट है। और इसके ये साइड बटन्स, वॉल्यूम, ऑन ऑफ एंड सीरी कॉल बटन। एंड ओवरऑल इट्स अ गुड लुकिंग फ़ोन।